दोस्तों नमस्कार। आज हम आपको खांसी से संबंधित नुस्खा बताएंगे। अगर किसी को भी खांसी आ रही है तो ब्लैक कॉफ़ी ले ले। ब्लैक कॉफ़ी में अदरक का रस मिला ले या अदरक को कूट करके मिला ले। उसमें दालचीनी को जो है कूट करके मिला ले और साथ में उसमें शहद मिला ले। इन तीनों चीज़ों को मिला करके ब्लैक कॉफ़ी को पी ले। इससे उसकी खांसी एक ही दिन में ठीक हो जाएगी। इसको आपको दिन में 2 बार लेना है। और आपको अगर मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।